अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, तो कैसे हैं आप। वेलकम टू न्यू व्लॉग। तो आज हमने डिसाइड किया कि हम ये फैसला किया कि हम आज सफाई करते हैं। तो ये आप देखें, सफाई कर रहे हैं। ये सारी सफाई हो गई है, अभी थोड़ी सी रहती है, ये अभी हो रही है। बाकी ये बकरी है, वो देख ले बकरी है। अभी थोड़ी देर में हम ना सफाई करके ना फिर आपको फुल सारा दिखाते हैं, तो आप देखना फिर सारी सफाई हो जाएगी। तो फिर हमने सफाई कर लिया। तो ये चूचे बहुत तंग कर रहे हैं मुझे। हमने सफाई अभी अभी मैंने की है, तो आप ये देख ले। अभी अब मैंने पट्टे भी डाल दिए इनको। ये पहले मैंने डाला था, फिर खा जाती है, पता नहीं इसको क्या है। ये खा रही हैं, ये देखें। ओ यार, वो क्या कर रहे हैं, ये देखना। भी ये मैं अभी इनके लिए दाना लेके आया था। ओह, ये देखना, ये भी आएगा। ये ला इसी। आज हमने गोट फार्म की सफाई भी की है, तो ये मैं चाहता हूँ गोट फार्म की सफाई हो जाए। तो ये देख लो, मैं इनको दाना डालता हूँ, देखना अभी कैसे आएंगे मेरे पास। ये देखना भी। मुझे मारती है। ये डाल रहा हूँ दाना, ये देख, ये दाना डाल देता हूँ मैं अभी। अब बाकी आप ये देख लें, बकरी हमारी भी खाना खा रही हैं, और भी है पड़ा हुआ। रात को हम उधर है भाई, एक आदमी है उसके पास, हमने उनको देते हैं पट्टे, तो वो हमें कुतर के दे देते हैं। हमने मशीन लेनी है कल परसों तक, जब आ जाएगी तो फिर हम कुतर के डाला करेंगे। ये इस टाइम तो हम इस तरह के डालते हैं, ये सबूते। और फिर रात के टाइम हम जब जाते हैं घर, तो हम वो दूसरे कुतरे हुए डाल के जाते हैं। और फिर ये देख ले, ये बकरी हैं। आज हमने सारी सफाई की। ये जो सारा इसका गंद था ना, हमने ये जो उसको पता नहीं क्या कहते हैं, ये ऊपर सारा हमने रख देते हैं। रात के टाइम अंदर से हमने सफाई कर दी थी, जहाँ इनको सूख डालते हैं। अब अभी अंदर से जो सारी आई है, और जो बाहर पड़ी थी वो सारी इधर ये है, और ये अलग होगी ना। ये वो है जो 10-15 दिन हो गए हैं, तो ये सफाई ये वो सूखी हुई है। ये अब रात के टाइम हम ये दो पल्लियाँ हम उठा के तो अंदर डाल देते हैं बगीचे के नीचे। बाकी ये देखिए, ये सारी सफाई। हमने आग भी लगानी है, मैं माचिस लेके आता हूँ, आग लगाते हैं। अभी देखना आग कैसे बलेगी, मैं अभी दिखाता हूँ आग को। मैंने कहा देखना भी। अभी मैं माचिस इधर ही पड़ी थी, पता नहीं कहाँ गई। और देखना, ये टोकरा पता नहीं किसने इधर रख दिया। एक आदमी आता है ना, वो इधर फिर रख देता। ये उनका टोकरा था। और हमने आज ना कल ये देखी माचिस पड़ी, इधर पड़ी, मैं उधर ढूंढ रहा हूँ। ये आपको मैं दिखाता हूँ नया खुड्डा हमने जो लिया। उस बकरियों ने आ जाना अंदर। ये देखिए, ये हमने नया खुड्डा लिया है। ये आपने कमेंट में बताना है कि किस तरह का खुड्डा है। अंदर ये देख ले, ठीक, मुझे तो ठीक लगता है। बाकी जब रात के टाइम हम ये इधर डाल देते, ये कुंडी लगा देते हैं। ये इधर से फुल जाली है। अब ये पट्टे पड़े हुए हैं बकरियों के, इसको बंद कर देता हूँ। और अभी मैं दिखाता हूँ आपको, बंद हो गया बंद। अभी मैं आग लगा के दिखाता हूँ। इधर आग बहुत लगती है। इन्होंने अभी दाना खा लिया है, आधे वो आधे ये है। अभी देखना मैं आग लगाता। देखना,
आहिस्ता आहिस्ता ये आग फैल जाएगी। ये देखना, ये देखो होना शुरू होगी आग फैल। ये अब देखना धमाके होते। ये अभी चल जाएगी सारी। माचिस इधर मैं फेंक देता हूँ, बाद में जाने लगे खा लेंगे। ये देख, मुझे भी बहुत सेक लगता है। अब इनको और दाना डाल देता हूँ। एक मिनट। ये देखो मेरे पाँव पर आ जाते हैं। जब हम नए लेके आए थे ना, तो ये तो डरते ही बहुत थे। एक पहले दिन ना जब हम लेके आए थे, तो ये जब हम पकड़ने लगे थे इनको, तो ये सारे इधर आ गए थे। इधर से एक ने ना पहले इधर छलांग मारी, इधर से फिर ऊपर चला गया। फिर हमने बहुत मुश्किलों से पकड़ा। ये असील है तो बहुत भागते हैं। बाकी आ जाते। और ये अभी हमने पट्टे डालने हैं, तो ये देखे अभी उन्होंने नीचे भी गिरा दिए। ये बहुत इस तरह करती है। वो देखो छोटे बकरी इस तरह। और ये इनकी माँ है, और ये इनके बच्चे हैं। ये 3 है टोटल। हमारे पास बकरियां हैं 9, क्योंकि 1 2 3 4 5 6 7 8 9। ये फूल धुआं हो गया। वो देखो लड़ रहे हैं। ये तो कह रहा मुझे दे दे, देखना। तेरी छोड़ो। ये देखना। ओ छोड़ दे तेरी खैर। तेरी छोड़ दे, फाड़ दे। ये ऊपर को बहुत आते हैं। ये धुआं हो गया। अब ये मसला कर देने। धुआं आ गया। मैं पर जा रहा हूँ। धुआं फैल गया पूरे हफ्ते में। बाकी ये देखिए, अब इनको मैंने पानी डाल देता हूँ। हाँ, मैं ये करता हूँ काम। यार ये मुर्गों का क्या करूँ, आप कमेंट में बताएं। कहाँ टांगू इसको? इन्होंने ऊपर आ जाना, इधर टांगने में पता नहीं लगेगा। पानी ये डोल के नया भरते हैं। यह क्यारी में डाल देते हैं। ये अभी बारिश के जरिए बाहर चले जाएगा। ये इधर से पिएंगे गंदा पानी। देखो वो इनको रखा हुआ है, नहीं रखा। एक मिनट मैं रखता हूँ। ये देखो भाग गया। ये भी इनको भी पानी डालता हूँ। इधर रख के ना मैं मोटर चलाता हूँ। पानी आ गया। पानी ये निका पानी आ गया। और वो है बकरी का। ये देखो पानी इधर से मोटर के जरिए आता है पानी। और जो हम रात को टाइम बंद हो जाती है ना, दोबारा है ना। ये देखिए एक चूचा आ भी गया, इतने प्यासे हैं। ये देखिए अभी सारों ने आ जाना है। मैं एक ट्रिक करता हूँ, पानी में थोड़े से दाने डालता हूँ। अभी भर गया, इसको बंद कर देते हैं। बंद हो जा, बंद हो गया। अब अब इनको इधर पानी रखता हूँ ना, देखते हैं। अभी पानी तो इन्होंने पीना ही है। दाने इसमें डाल के चेक करता हूँ क्या खाते हैं, दाने या पानी पीते हैं। ये दाने मैंने ले लिए। ये दाना पर आ गया ना। अब इनको पता है इसके हाथ में दाने हैं। अब ये पानी में जाएंगे। अब पता सारों को लग गया। ओए
ये आ गया। सच में पानी में ये खा रहे हैं, दाने पानी में से निकाल रहे हैं। आधा के नहीं खा रहे। ये देखो पाँव पर आता है मेरे, मारता है। ये देखिए बकरी। इंशाल्लाह अभी ये बकरी सारे ने सुना, उसके अलावा ये भी, क्योंकि इसने पहले बच्चे भी दिए ना। बाकी सारे अभी सुने हैं इन तीनों ने, चारों ने, एक ये और ये 3 बकरी, ये 3 इन्होंने सुना। तो फिर ये हम देखेंगे कितने प्यारे प्यारे क्यूट क्यूट बच्चे इनके आएंगे। मैं तो कहता हूँ कि एक बकरा और एक बकरी है, तो तीनों का 3 बकरे, 4 का 4 बकरे, 4 बकरियाँ, तो बहुत प्यारा होगा। अब इनको जाते वक्त हम इसको और उसको बांध जाएंगे, क्योंकि ये और ये सारों को मारती हैं। बाकी ये चूचों को मैं डालता हूँ। देख दाने मैं कहता हूँ सारे डाल देता हूँ बस, परात में नहीं। साफ जगह पर डालूंगा ना, फिर ये सही खाएंगे, फिर इनको मट्टी नहीं आती। रेडी इसके ऊपर डाल देता हूँ। ये देखो खा रहे। ओ तेरे इधर ऊपर ही खाने लगी। इधर से मैं आपको दिखाता हूँ बकरी है। आज हमने बहुत सफाई की, थक गया, इतना नीचे नीचे था ये देखिए अभी भी है पर इतना नहीं है। ये वो देखो अपनी मगन है खाने में। ये देखो इंशाल्लाह हमने इसके बच्चे अच्छे आएंगे। मैं कहता एक वाइट ब्लैक, ओ ये देखो बदतमीज है। खाने लगे। छोटा कहाँ पे है? छोटा कहाँ पे है? ये अच्छा ये रहा। इसको मैं पकड़ के ऊपर फेंकता हूँ, इससे ऊपर नहीं आया जा रहा। ये वो देखो वो इसको मारती बहुत है। अभी इनको मैं इधर डाल देता हूँ, वो उधर ही खाएंगे। इधर डाल देता, खाते रहेंगे। अभी इन्होंने खा के फिर बाहर तो किन्नू वाला आ गया। चलो फिर इसी के साथ व्लॉग भी एंड कर देते हैं। और बाकी हम मुझे लाइक, सब्सक्राइब, शेयर और दूसरों को वीडियो को सेंड मत करना भूलिए, ठीक है। और इसी के साथ इजाज़त दी। अल्लाह हाफिज़, ख्याल रखें। आइए देख लें।